तथा चल अचल किसी भी वस्तु का कोई पारावार नहीं है। इसी प्रकार धाम धनी का प्रेम तथा उनकी कृपा का भी कोई पारावार नहीं है। ब्रह्म धाम के छोटे बड़े सभी पदार्थ चेतनमय हैं, उनके अंग प्रत्येक अंग में प्रेम भरा हुआ है। इस प्रकार ब्रह्म धाम की इस रीति को पहचाना जा सकता है। यहाँ पर जलचर जीव भी अद्वितीय शोभा धारण करते हैं। वे सभी अपने दल बल सहित श्री राजा जी के सम्मुख उपस्थित होकर विभिन्न क्रीड़ाएं करते हैं। मछली, कछुआ, जल मुर्गा, मेढक आदि जल के जीव विभिन्न रंग के हैं। वे अपनी अपनी वाणी के द्वारा एक ही स्वर में धामधनी का गुणगान करते हैं। विभिन्न प्रकार से गुणगान करते हुए ये सभी जलचर जीव संतुलित स्वर व्यक्त करते हैं। इस प्रकार अपने अपने ढंग से धामधनी का गुणगान करने में मस्त रहते हैं। ये छोटे मोटे जलचर अपनी अपनी रीति से खेलकर, बोलकर, दौड़कर तथा उछलकर धामधनी को प्रसन्न करते हैं। कितने नाम लिए जाएं, ये अनेक जलचर जीव आठों पहर जल के किनारे पर बैठकर धामधनी के गुण ही इसका गान करते हैं। ध्यान पूर्वक विचार करने पर ज्ञात होगा कि इनके प्रेम में कोई भी संदेह नहीं है। जब वे स्वयं धामधनी के प्रेम पुंज हैं तो उनमें ऐसा प्रेम क्यों नहीं होगा। तुम अपने हृदय में विचार करके तो देखो, इस दिव्य भूमि का एक एक कण भी सर्वत्र प्रेम से परिपूर्ण है। ये सभी इस प्रकार चेतन कहलाते हैं कि ये धामधनी के अतिरिक्त अन्य कुछ भी नहीं जानते हैं। यहाँ के पशु पंछी जो जमीन पर रहते हैं तथा जो आकाश में उड़ते हैं, उन सभी में प्रेम भरा हुआ है। इस प्रकार कुरान में उल्लेखित संकेतों को मूढ़ बुद्धि वाले व्यक्ति कैसे समझ सकते हैं। परम धाम के चल या अचल सभी पदार्थ धामधनी के प्रेम से परिपूर्ण हैं। जहाँ तक दृष्टि पड़ती है या जो कुछ सुना जा सकता है, यह सारी भूमि प्रेम से ही परिपूर्ण है। यहाँ के वृक्ष तथा छोटे बड़े घास पात आदि सभी श्री राजा जी को प्रणाम करते हैं। इतना ही नहीं, यहाँ के पर्वत, भूमि तथा जल भी धामधनी के साथ नतमस्तक होते हैं। इनके हृदय में धामधनी का प्रेम समाता नहीं है। इस प्रकार यह सारा ब्रह्म धाम ही प्रेम से परिपूर्ण है। यहाँ की कोई भी वस्तु धामधनी के प्रेम से भिन्न नहीं है। स्वयं धामधनी इन सभी को प्रेम सुधा का पान कराते हैं। इसलिए यह कैसे कहा जाए कि यहाँ प्रेम के अतिरिक्त अन्य कुछ है। परम धाम के सभी पदार्थ धामधनी के प्रेम की चाहना रखते हैं, चाहे वह चंद्रमा हो या सूर्य हो, तारागण हो अथवा आकाश हो। सर्वत्र धामधनी के प्रेम का ही प्रकाश छाया हुआ है। परम धाम में जितने ही प्राणी हैं, वे सभी ब्रह्म आत्माओं की भांति चैतन्य स्वरूप हैं। वे सभी पशु पंछियों की असवारी। असवारी पशु पंखी न परा, धनी करत है जब, जो जहाँ बसत है सो आए मिलत है सब। असवारी को रुहन को जिन पर हुआ दिला, तिन आगु ही जानिया सो आए खड़े सब मिला। केसरी बाघ चीते हाथी और जाते कई अनेका, कया जिन बने आंगा उत्तम सो कहा लोको विवेका। कई विधा सवारी होत है बुजुर्ग जो जानवर, तिन जुगत क्यों के सको जो असल बने न पर। घोड़े पर राखत हैं आकाश में उड़ता, कमी करे न कूदते सुख सवारी के अतंता। कई विध खेल रोन के मन बेगी जानवर, तिन पर सवारी करके सड़त आसमान पर। शोभा लेत बन में रुहे असवार होत मिलकर, पशु पंखी दौड़े मन जो जित जिमी बन बिगर। जब असवारी साहेब करे होवे बड़े रुआ रुहे असवार, पशु पंखी सबे मिले हर जाते फौजे न पार। कही जाते पशुअन के हर जाते गिनती अपार, यूं जाते जानवरों में हर जाते न स्मार।
पशुपं की जो वन में सवावे करने दीदार, राजश्यामा जी रुए जब कबुओ बे अस्वार, हर फौजे बाजे बजे हर फौजे निशान, पाट बाट रंग राखते आप अपनी पहचान, यह जुबा खेती कहूँ अले के विस्तार, एक जात की फौज न गिन सको तिन हर फौजों कई सिरदार, कई फौजे तिन सिरदार की हर फौजों कई जमातदार, गिनती तिन जमात की होवे नहीं शुमार, यूं जुदी जुदी जाते चलते दाएं बाएं मिसाल, इन तमाम सबों में अति बड़ा या आगू या पिछल, आगे पीछे फौज के सूबेदार बड़े बांदर, दाएं बाएं मिसल अपनी फौज रखे बराबर, कई फौजे पशुअन की और कई फौजे जानवर, स्वामहीना न की व तीन में फौज रखे मिसल पर, कई जाते देखे जवेरा अरस के भूषण, जंग करे जानवर जो परो पर चित्रामन, पर जो पशुअन की सो अतंत शोभा लेता, कहाँ करे ये भूषण पशु ऐसे शोभा देता, इन रोम की जो रोशनी सो उठत माया आसमान, जंग करे जब रोसो कोई सके न काहू भान, एक रोम जोत आसमान में रही रोशनी भराए, तो जोत ये ते पंखी सो जोत क्यों कही जाए, ये दिल जाने रोन सो मुख जुआ पहुँचे नहीं, ये मोमिन होए सो विचार से अपने हृदय माही, सो भूषण जो अरस के सब पहरे मन चाहे, श्रृंगार किया सब लस करे ये देखो मन चित ल्याए, एक जरे जिमी की रोशनी सोता पे कई को तसुरा, ये जिमी पहाड़ मोल को सब कैसा हो सी नूरा, बन जंगल या जिमी एक दूजे से प्रकाश, विचार देखो ये मोमिनो नूर कैसा भया आकाश, ये नूर बन जिमी लस कर कहाँ कहाँ रोशन, और तखत जो हक का तुम विचार देखो मोमन, अब नूर बिलंद जो हक का ले उठ्या सब का नूरा, बन जिमी आकाश सब ये देखो एक जहुरा, आगू केसरी कोतला अति खुबी ले खेलत, बाघ चीते घोड़े आती न त ज्यू नाचत, अबल हार केसरी न की दूजी हार बाघ न, हार तिसरी शागोस की चौथी हार चितन, दीप स्वर रोज रिछड़े बैल सामर मृग मेले, हरन हरन बकर कुकर फिल गिलम घोड़े गईदे, केसरी कुबत ज्यादा कहीं निपत अति बलवान, एक ख्वाब दिखाए तिन वास्ते करने अर्श पहचान, केसरी कुबत कूदते गरजत बिना हिसाब, बिना मन आवे आसमान में ऐसे उतक सिताब, एक गिनती बेशुमार है और बोलत मिलकर जब, गरजत अरस अमर जिमी बल देत दिखाई तब, शब्द केसरी जब कांदही अम्बर जिमी रहे गाज, पड़गा उते पृथ्वी पर्वत उते उनते अधिक आवाज, क्यों कहूँ बल बागन को ये जो ख्वाब में ऐसे जोरा, जय छोटी बड़ी कुवत देत फिलो मन तोरा, बोलत बाग विस्तार के सब मिला ये कई सोरा, गर्जे से ती जानिए इन अंगों का जोरा, संशय कदे के छेल चीते जुगत जलती जोरा, कायली न अंग कबहू होत नहीं मन मोरा, अश्व आगो अति बड़े अश्वारी के सिरदार, सिर ऊंचे गर्दन थाम्बट ठम्बक ठम्बक ठेकार, जब बोलत बदन विकास के होठ सबे हेंकार, दसों दिशा सब गरजत पड़त सबे पुकार, शब्द फील जब कांदही
गर्जत गंज गंभीरा, जिमी पहाड़ बन गाजत, और सैन्य सोए सुर तीरा। यूं कई जाते पशुअन की, कई खूबी बल कहूँ केता, अपार बल खूबी अरस की, नाई जुआ मा पकए येता। कई जाते हैं जानवर चलते आगो उड़त, कई लेवे गुलातियां अनेक खेल खेलत। छोटे छोटा या बड़े बड़ा खेल दिखावे सब, सब सुख तवई पावई तनिको रिजावे जब। कई मुख बानी उचरे तान मान गुण गान, आठों जाम करत है सुंदर ध्यान बयान। नैन नीके चोच शोभित मिति बुझुबा मुख बान, खुशबोए गुंजे कई भमरे कई तिमर लापे तान। आसमान छाया पंखियों सब खूबी देखावत, आप अपनी साधना सब खेल की साधत। बिना हिसाबे बाजंत्र पड़े एक ताली घोर, जिमी अम्बर सब गाजत ये जुगत शोभा जोर। बाजे सब बजावही बंदे बादर बलवंत, वो तो आपे बाजई पर ये सेवा न छोड़त। बाजे आपे चलई पर पशु सेवा को उठाए, इन वक़्त खूबी कहाँ कहूँ एक कह न सके जुबाए। आगू पीछू सेना चले खूबी देत बराबर, जो दाएं बाएं मिसले कोई छोड़े न क्यों कर। अस्वारी सबे शोभा होता मिसला अपनी जान, हर जाते फौज अपनी बांध के चले सब समान। ऐसे बड़े हाथी अरस के और बड़े कई पशु हन, जेता पशु पंखी अरस का तिन सब अस्वारी मन। देखो दिल विचार के ये पशुओं का चलना, उड़ते हैं आसमान में ये चारों तरफ सब धरना। ऐसे सबे लश्कर सुमार नाई बल्ला, चिनार इसक सबको बंदे कायम कदम तल। ये देखो जात फिलन की तिन फिलो जात अनेका, कई रंगों कई रूप हैं सो कालों को विवेक। कई फौजे कई जिनस रंग, हर फौजे कई सिरदार, तिन सिरदार तले कई फौजे, तिन एक फौज को नहीं सुमार। अब फौज गिनो जील अपने पीछे गिनो सिरदार, सो सिरदार कई एक फौज में तिन फौज करो निर्वार। यूं गिन तिन होए एक जात की, जो कहे फिलंग अपार, रंग रंग जाते कई कई सो क्यों न होए सुमार। गिनती न होए एक जात की तो क्यों कहूँ इनको बल्ला, एक चिड़िया उड़ावे कोत ब्रह्मांड तो कौन बल फिलों मिसल। इन सब फिलों को पाखरे और सिरिये जड़ाओ रतन, सो जवेर के अरस के और अरसे का कुंदन। और सवन की क्यों कहूँ ये एक कहीं में जाता, एक ऐसी शोभा लेते हैं दे दिल देखो साख्यात। अब और जात की क्यों कहूँ जो है फिलों से बुजरक, ये बुजरक साहिब दिखाई रूहों पावने पतंतर हक। लेत शोभा रस जिमिए जब साहिब वो तो स्वार, ये जिन देखा सो जा नहीं और पहुँचे नहीं विचार। कहाँ कहूँ जात लश्कर एक जात को नहीं पार, तिन जात में अनेक फौजे एक फौज को नहीं सुमार। तिन हर फौजों के साहिबियां करे पासाइयां अनेका, तिन पासाइयों की क्यों कहूँ लवाज में विवेक। जब चले सैर जिमी की जो बन बिगर ठोड़ी रेता, साफ जिमी अति दूर लो तरफ पश्चिम की सुपेत। इत दूर लो बनाए नहीं बहुत बड़ा मैदान अति दूरलो दूर दूर अति दूरा, सुराकाश रोशनी और उजल जिमी सब सुरा। आगे सैर विध विध की सब करे ऊपर सागर, कई विध के रस पूरन सब पैरत है जानवर। जल किनारे बन है कई विध की बैठक,
कई जल तापु पहाड़ में कई मोल माए छुतक चलत पैरत कूदत उदनाया को काम मन को स्वारी सबको मन चाया करे विश्राम जो दिल चाहे तक तरवा हजार बार ले बैठत राज श्यामा जी बीच में आकाश में उड़ता कबू तेरा इन खेल को ऊपर चढ़े आसमान दिल चाहे सुख सबन को दे तरुए प्यारी जान मन ऊपर चलत है या जिमी जला बनना या चढ़े आसमान में ठौर फिर वाले सबना पार नहीं आसमान को जालो जाने टालो जाए खेल कर पीछे फिरे देखे पर्वत आए दिल चाया रुअन को हक दे हमेशा सुख पहाड़ बन मोहला आकाश जिमी जितरुओं का होवे रुखा जो रुख होवे जल पर या जोए या ताल या सुख मोलन में देवे दाय मनूर जमाला एक खूबी न बखत की हके दई दिखाए एक ख्वाब में प्यारी लगी अरस की ठकुराए मैं तुम्हें कहूँ मोमिनो देखो दिल लगाए ऐसी साहिबी कसम की जोरुओं देख सुख पाए इस वास्ते निमुना ये जो करे कुदरत साहिब अपनी जान के करी बकसी ऊपर मता तो क्यों निमुना झूठ का परले सिरुओं लजत ख्वाब बढ़ाई देख के बिचार सी निस्बत ये साहिबियाँ दिखाइया ख्वाब में मता और दिखाई साहिबी अपनी सुख देने को था तफावत ये झूठ की क्यों आवे बराबर साथ के पर रुए सुख पावत है देख अपनी साहिबी का कहूँ ठकुराई की और क्यों कहूँ बुध बल्ला क्यों कहूँ इसका पहचान की और क्यों कहूँ सुख निये चला क्यों कहूँ मौला रस के क्यों कहूँ जिमी बना क्यों कहूँ इन लसकर की मैंने पासाइया पुराना ये बात है विचार की कई जाते जानवर कई जाते पशुअन की यहाँ को बल कहूँ क्यों कर एक जात बागन की कहूँ के ते रंग तिन माए इन रंग सुमार न हुआ वही क्यों होवे हिसाब जुबाए अब कैसा बल समूह का पशु और जानवर देखो साहिबी हर सकी ले ब्रह्मांड बल नजरा ये निमुना इन वास्ते देखलाया रोहना चुत कौन आगो सा सके पर बल पाइए न या बिना इन सुपन जिमी में बैठ के क्यों कहूँ ठकुराई अरसा ये गिरों बिचारे सुख पावसी जो ओसी अरस परसा ये विचार विचार विचारिए तो पाइए लसकर बल्ला सुमार तो भी न पाइए जिमी अपार ने चला क्यों कहूँ जिमी अपार की क्यों कर कहूँ मोहलाता क्यों कहूँ जोए औज की क्यों कहूँ नूर जाता क्यों कहूँ अरस जिमी की क्यों कहूँ कसरता क्यों कहूँ खांसी रूह की क्यों कहूँ रुए उमता क्यों कहूँ इन सुख की क्यों कहूँ इन बिलासा क्यों कहूँ इसका राम की क्यों कहूँ रमुझे आशा इन अरस का खाबंद जो धनी अपना हक ये देखो साहिबी अरस की ये मोमिन बुजरा का देखो साहिबी अपनी मेरा कसम नूर जमाला जब देखता वो दिल लाए के मेरी रुआ हो तो खुशाला क्यों न होए खुशालियाँ देख अपनी ठकुराए और ना ही कोई काऊँ ये मैं देखे चित लाए मेरे खसम का नूर है नूरांगा नूर जलाला सो आवत दाय मदिरा रखो मेरा खसम नूर जमाला साची साहिबी खसम की जो कायम सुख का मिला ऐसा आराम अपने कसों इतना ही चला बिचला बड़ी बड़ाई बड़ी साहिबी बुजुर्ग सदा बेशक और सब यहाँ के खिलौने सब पर एक हक मामत साहिबी हक की
मैं खसम अंग का नूरा, अंग रुए मेरा नूर है, ये सब मिल एक जहोरा, ये सब मिल एक जहोरा। श्री मामत साहिब हक की, मैं खसम अंग का नूरा, अंग रुए मेरा नूर है, सब मिल एक जहोरा, सब मिल एक जहोरा। चौपाई 1 से प्रकरण 29, चौपाई 14 से 37। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। श्री परिक्रमा ग्रंथ को 29वां प्रकरण को हिंदी सरलार्थ। परम धाम के ये पशु पंछी धन्य भागी हैं, जिनके साथ स्वयं श्री राधा जी विभिन्न क्रीड़ाएं करते हैं। इस प्रकार प्रेम धाम के इन पशु पंछियों को अखंड स्वाग प्राप्त है। प्रेम धाम की भूमि में रहने वाले ये संपूर्ण पशु पंछी रात दिन अपनी मधुर वाणी से श्री राधा जी का गुण गान करते हुए विभिन्न प्रकार की क्रीड़ाएं करते हैं। ये पशु पंछी रात दिन अपने नवीन वाणी से श्री राधा जी का यशो गान करते हैं। इस प्रकार वे प्रेम के अंग स्वरूप होने से क्षण मात्र के लिए भी उनसे अलग नहीं होते हैं। ये सभी पशु पंछी धामधनी के गुण गाते हुए उनके दर्शन के लिए अपने समय पर उपस्थित हो जाते हैं। इनके प्रेम प्रसंग का वर्णन शब्दों के द्वारा नहीं हो सकता है। मानो उन्हें समय पर श्री राधा जी के दर्शन न हो तो वे अपने प्राण को ही समर्पित कर देते हैं। ऐसे में इनकी आत्मा तो नहीं निकलती, किंतु वे आत्मा तुम चलो अगम के पार, अगम पार अपार पार, तहाँ है तेरा करार। तू देख निज दरबार अपनो, सूरत यही संभार। निज दरबार अपनो, सूरत यही संभार। हो मेरी आत्मा तुम चलो अगम के पार। तू कहाँ देखे इन खेल में, ये तो पड़ो है सब प्रतिबिंब। प्रपंच पांचों तत्व मिल, सब खेलत सूरत के संग। तुम चलो अगम के पार, तहाँ है तेरा करार। ऐ भरम की बाजी रची रामत बहुविधे संसार। है जो नैन देखे श्रवण सुने, मूल बिना विस्तार। हो मेरी आत्मा तुम चलो अगम के पार। तू देख नाटक नीमक को अब करे कहाँ विचार। पाँव पल में उलांग ले ब्रह्मांड
हो मेरी आत्मा तुम चलो अगम के पार। अब पार सुख क्यों प्रकाशी ये है अपनों विलास। महामत मन सा बीत गई सब सुपन के रियास। हो मेरी आत्मा तुम चलो अगम के पार। हो मेरी आत्मा